दोस्तों स्वागत करते हैं आपका अपने इस YouTube चैनल टेक जानो सीखो पर। यहाँ पे एक समस्या होती है कि जब हम WhatsApp पे किसी को कॉल करते हैं ना, तो समस्या ये होती है कि मतलब कॉल जाने पर हम लोग को आवाज़ नहीं सुनाई देता है, कॉल जैसे रिसीव होती है। और दोस्तों उधर से कॉल भी आता है तब भी आवाज़ नहीं रिसीव होती, ऐसी समस्या होती है। तो इस प्रॉब्लम का 100% सलूशन आपको देने वाला हूँ। देखिए आपको क्या करना है इस स्थिति में। अपने मोबाइल फ़ोन में ना सबसे पहले आपको क्या करना है, मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आना है। जब आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाएंगे तो यहाँ पे देखिए मैं सेटिंग में आ रहा हूँ। सेटिंग में आने के बाद एक ऑप्शन होगा नीचे की तरफ ऐप्स का या फिर मैनेज ऐप्स का, इसी पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐप मैनेजमेंट पे जाइए और यहाँ पे आपको सर्च बार होगा, सर्च बार में लिखिए WH, तब तक व्हाट्सअप आ जाएगी। व्हाट्सअप पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन होगा परमिशन का। परमिशन पे क्लिक करके ना आपको क्या करना है, कुछ परमिशन है जिन्हें दे देना होगा। जैसे फ़ोन का परमिशन ज़रूर दीजिएगा और जितने सारे परमिशन है सभी परमिशन को अलाउ करिए, नॉट अलाउड में एक भी ना रहे, सभी को अलाउड करना है। और अलाउड करने के बाद आपको यहाँ पे फोर्स स्टॉप का ऑप्शन होगा, फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर लेना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, अपने व्हाट्सएप में आना और किसी पे कॉल करना है, तो अब कॉल आप लगाइए, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पे कॉल लगाने जा रहा हूँ, कॉल लगाइए। और कॉल लगाने के बाद जब कॉल रिसीव हो जाए ना, जैसे यदि आप ईयरफोन यूज करते हैं तो अक्सर जब कॉल उठ जाती है तब हम ईयरफोन लगाते हैं तो आवाज़ में दिक्कत होगी। कॉल मिलाने से पहले आप ईयरफोन लगा लिया करिए, फिर आपकी दिक्कत आवाज़ वाली नहीं होगी यदि ईयरफोन में है तब। और नहीं तो ऐसे नॉर्मली दिक्कत होती है तो जो मैंने सेटिंग बताया वहाँ से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और फिर भी ना सॉल्व हो तो जो म्यूट वाली बटन है ना, बात करते टाइम एक बार ऐसे दबा दीजिए तो म्यूट हो जाएगा, फिर हटा दीजिए, आवाज़ आने लगेगा। इस तरह से करेंगे तभी आवाज़ आपकी ठीक हो जाती है, आने लगती है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा मेरे प्यारे मित्रों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय।